أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي اللهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين کیا آپ نے نہ دیکھا اولاد یعقوب کے ایک گروہ کو موسیٰ کے بعد جب انہوں نے اپنے ایک نبی سے کہا مقرر کر دو ہمارے لیے کوئی بادشاہ کہ ہم اللہ کی راہ میں جہاد کریں نبی نے فرمایا کیا تم اس بات کے قریب ہو کہ تم قتال نہ کرو اگر تم پر قتال فرض کیا جائے وہ بولے ہمیں کیا ہے کہ ہم اللہ کی راہ میں نہ لڑیں حالانکہ ہم نکالے گئے اپنے گھروں اور اپنے اہل و عیال سے پھر جب ان پر قتال فرض ہوا تو ان میں سے چند لوگوں کے سوا سب نے روح گردانی کی اور اللہ خوب جانتا ہے ظالموں کو بسم اللہ الرحمن الرحیم آیت کا متن اور اس کا ترجمہ اگر غور سے پڑھا سنا جائے تو مفہوم بالکل واضح ہے یہ بنی اسرائیل کا واقعہ ہے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد کا واقعہ ہے آیت کے اندر موجود ہے کہ نہیں دیکھیں نا بنی اسرائیل من بعد موسیٰ اچھا انہوں نے اپنے وقت کے نبی سے کہا کہ ہمارا ایک بادشاہ مقرر کرے ہم جہاد کرنے کا شوق رکھتے ہیں تو انہوں نے کہا کہ جہاد کرنے کا حکم مل گیا یا اجازت مل گئی تو پھر نبھا لو گے اس میں اشارہ اس طرف ہے کہ خود کوئی ایسا والنٹریلی کام نہیں کرنا چاہیے کہ جو ہمارے اوپر فرض نہیں ہے اور ہم اس کی ڈیمانڈ کر کے خود اپنے لیے امتحان بنا لیں نہیں نہیں میں کر لاؤں گا ایسا نہیں ہونا چاہیے تو وہ کہنے لگے جنہیں جنہیں ہمیں اپنے علاقے سے نکالا گیا تھا تو ہم پھر اپنے اوپر ہونے والے مظالم کا بدلہ لینے میں کیسے پیچھے رہ سکتے ہیں آپ ہمیں دیکھیں گے کہ ہم خوب جہاد کریں گے پھر جب جہاد فرض کیا گیا تو وہ لوگ بزدلی دکھا گئے بعد میں جب سوچیں آتی ہیں نا کہ آگے جا کے ہوگا کیا ہم ماریں گے تو مریں گے بھی تو پر تھوڑا سا خیال بدلتا ہے تو ارادے تبدیل ہو جاتے ہیں ہمتیں جواب دے جاتی ہیں لیکن ان لوگوں کی ہمتیں زیادہ جواب دیتی ہیں جو خود چھیڑتے ہیں خود مانگ کر اپنے لیے امتحان بناتے ہیں اگر اللہ کی طرف سے حکم آیا ہوا ہوتا تو اللہ تعالیٰ کا طریقہ پیچھے دیکھتے آ رہے ہیں انبیاء علیہ السلام نے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلے امت کو صبر کا حکم دیا انہوں نے وہ امتحانات واقعی دیکھے اور جہاد کے جذبات اور ان سے بدلہ لینے کے جذبات واقعی بار بار مچلے اور اس کے بعد پھر جہاد کے لیے دفاع کے لیے فی الحال صرف اجازت دی گئی کہ دفاعی طور پر آپ کو بھی آگے سے کارروائی کرنے کی اجازت ہے پھر آہستہ آہستہ اس حکم کو پروموٹ کیا گیا اوپر بڑھایا گیا اور پھر باقاعدہ اسلام پھیلانے کے لیے جنگ کرنے کا حکم اور لتکون کلمۃ اللہ ہی العلیا اللہ کا کلمہ بلند کرنے کے لیے جہاد کرنا اور امرت ان اقاتل الناس حتی یقولوا لا الہ الا اللہ جب تک لوگ لا الہ الا اللہ نہیں پڑھتے جہاد جاری رکھنے یہ تسلسل کے ساتھ ایک تدارج کے ساتھ نیچے سے اوپر کو حکم کے اندر سختی لائی گئی اور تیزی سے اس حکم کو بڑھایا گیا آہستگی سے شروع کر کے اور اپنی انتہا تک جہاد کو آہستہ آہستہ لے جایا گیا لیکن یہ جو خود مانگ کے ان لوگوں نے کام کیا تو اس کا نقصان یہ تھا کہ یہ نبھا نہ سکے اور اسی طرح قرآن کے اندر وہ جو عیسائی رہبان کا ذکر ہے کہ جی یہ لوگ جو اللہ نے ان پر چلے فرض نہیں کیے تھے یہ ان چلوں میں پڑ گئے تو ان کا حق ادا نہ کر سکے ان کی رعایت نہ کر سکے تو دیگر گناہوں میں پڑ گئے
तो ये अपने ऊपर ज़बरदस्ती कोई चीज़ लागू कर लेना, इसके नुकसानात होते हैं। यहाँ से गैर ज़रूरी, नामुनासिब और जाहिलाना किस्म की मन्नतें मान लेने की भी नफ़ी होती है। हदीस शरीफ में आता है, हज़रत बरा बिन आज़िब रदियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत से सहाबा कराम ने, जिन्होंने जंगे बदर भी लड़ी थी, बताया कि ये जो बादशाह उनका मुकर्रर किया गया था, वो जो अफराद थे उसके मातहत, उनकी तादाद 313 थी, और यही वो तादाद है जो जंगे बदर के सहाबा की तादाद थी, यही वो साथी थे 313 उस तालूत की फ़ौज में, उसके साथ वो जो नहर क्रॉस करने वाले थे उनकी ये तादाद थी, और नहर क्रॉस करने वालों की तादाद 313 थी, वैसे टोटल ज़्यादा थे। अब हज़रत मुजाहिद ताबी हैं, ये फरमाते हैं कि ये जो उनके नबी थे उनका नाम क्या था, फरमाते हैं उनका नाम इश्मोवील था, और कई तरीके से नाम किताबों में लिखा हुआ है, इश्मोवील, इश्मवील। मुफस्सरीन ने मुत्तफ़िक़ तौर पर ये लिखा है कि इश्मवील ये इब्रानी ज़ुबान का लफ्ज़ है, इसका माना होता है इस्माइल। ये इस्माइल बिन याल बिन अलकमा, ये उनका नसब था, और ये हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। ये उनका नाम, उनके वालिद दादा का नाम, उनका हारून अलैहिस्सलाम के औलाद में से होना, ये सब बगवी में लिखा हुआ है इसी आयत के तहत। وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم। और इनके नबी ने इनसे फरमाया, बेशक अल्लाह ने तुम्हारे लिए तालूत को बादशाह मुकर्रर फरमाया है। वो बोले, इसकी हम पर बादशाही क्यों कर होगी, हालांकि हम हुकूमत के इससे ज़्यादा हकदार हैं, और इसे माल में भी फराखी नहीं दी गई। नबी ने फरमाया, बेशक अल्लाह ने उसे तुम पर चुन लिया और इसे ज़्यादा अता फरमाई कुशादगी इल्म और जिस्म में, और अल्लाह देता है अपना मुल्क जिसे चाहे, और अल्लाह बड़ी वसत वाला बहुत इल्म वाला है। इस आयत में अल्लाह के नबी से जब उन्होंने एक बादशाह डिमांड किया, तो उस वक़्त के जो नबी थे इश्मवील अलैहिस्सलाम, उन्होंने अल्लाह से हुक्म पाकर उनको जवाब दिया कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए तालूत नामी आदमी को बादशाह पसंद फरमाया है। तो तालूत का नाम कुछ और था, उनको उनके ऊंचे लंबे कद बुत और जिसामत की वजह से तूल से तालूत कहा गया है। उन्होंने कहा, यानी अवाम ने, कि ये तालूत हमारे ऊपर बादशाह क्यों मुकर्रर हो गया है, हम बादशाहत के इसकी नस्बत दूसरे लोग बहुत ज़्यादा हकदार हैं। अब ये इनकी हरकतें देख, एतराज़ करना हो, टांग अड़ानी हो, मुश्किल कोई नहीं होती। कहने लगे कि ये तो कोई माल दौलत वाला आदमी नहीं, ये तो गरीब सा आदमी है। उन्होंने कहा, अल्लाह ताला ने इसको तुम्हारे ऊपर चुना है, वज़ादहु बस्ततन फिल इल्म वल जिस्म। दो दलीलें दी कि ये इल्म में भी तुमसे आगे है और जिस्म में भी तुमसे आगे है, यानी मेडिकली या जिस्म के लिहाज से ये तुमसे बेहतर है, और इससे पहले क्या था, इल्म में भी तुमसे बेहतर है। यहाँ एक बात समझने की है, बादशाह के इंतखाब के लिए दो चीज़ें थी जिनको तरजीह दी गई, एक इल्म और दूसरा जिस्म। यहाँ चूँकि इस दौर में कुछ लोगों ने नेट के ऊपर ऐसी बातें दी हुई हैं जिनकी इसलाह और जिनके बारे में तहकीक पेश कर देना ज़रूरी महसूस होता है, नबी करीम रऊफ़ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जिस हस्ती को खलीफा बनाया गया, सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु तआला अन्हु है, और इसमें किसी किस्म का कोई शक नहीं, इस पर पूरी उम्मत का इजमा है, कुरान और हदीस दोनों इस पर नातिक हैं, मजबूत दलायल हमारे पास मौजूद हैं, हमारे पास कोई इशारे और खींचा तानिया नहीं है। हम तसरीहात दिखा सकते हैं कि अबू बकर सिद्दीक इस उम्मत में सबसे बड़े आलिम हैं। और दूसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा बहादुर भी हैं,
दोनों बातें हैं। अल्लाह ताला कुरान शरीफ में इरशाद फरमाता है वसा युजन्नबुहल अतका। इस आयत में मुफस्सरीन का इजमा है कि इस आयत में सबसे बड़ा मुत्तकी अबू बकर सिद्दीक को कहा गया है। एक मुफस्सर का कौल नहीं है, दो का कौल नहीं है, मुफस्सरीन का इत्तेफाक है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो सबसे ज़्यादा इल्म वाला हो वो इमामत कराया करे, मुस्लिम शरीफ में हदीस। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद जब किसी को इमाम बनाना था तो फरमाया मुरू अबा बकर फलयुसल्ल बिन्नास, अबू बकर से कहो मेरी उम्मत को नमाज पढ़ाए। जो कायदा हुजूर ने दिया था कि बड़ा कारी इल्म में आगे इमामत का ज़्यादा हकदार है, खुद जब अमलन करके दिखाया तो अबू बकर सिद्दीक को इमामत के मसल्ले पे खड़ा कर दिया। इस हदीस से आप शारहीन के अकवाल पढ़ सकते हैं कि सिद्दीक अकबर की आलमियत साबित होती है। और सिद्दीक अकबर को जो इमामत के मसल्ले पर खड़ा किया गया यह हदीस बुखारी शरीफ में है हदीस नंबर 678 और मुस्लिम शरीफ में हदीस नंबर 948। और जब नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पर्दा फरमाया तो मुर्तद्दीन के ख़िलाफ़ सिद्दीक अकबर ने जिन दलाइल की रोशनी में जिहाद किया था और फरमाया था कि ज़कात और नमाज में फ़र्क करना जायज़ नहीं, उसके पीछे आयतें और हदीसें मौजूद थीं। वो एक निचोड़ था बहुत बड़ी तहकीक का। और तमाम सहाबा ने आकर सिद्दीक अकबर से जब बहस की, सिद्दीक अकबर ने तमाम सहाबा को कायल कर लिया, हत्ता के सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने भी आके मशवरा दिया, गुफ्तगू की, सिद्दीक अकबर ने उनको भी कायल कर लिया कि वाकई इस वक्त अगर हम मुर्तद्दीन और मुनकरीन ज़कात के खिलाफ ढीले पड़ गए तो क़यामत तक के लोगों के लिए एक हुज्जत बन जाएगी। और ये इस किस्म के दो नंबरे लोग क़यामत तक कहते फिरेंगे कोई ऐसी बात नहीं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मसला ज़न्नी है, अगर अबू बकर सिद्दीक ने खामोशी अख्तियार की है तो हम कौन होते हैं आगे बढ़ने वाले। इन लोगों ने क़यामत तक के लिए एक रास्ता निकाल लेना है। सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने सब सहाबा कराम को कायल कर लिया कि आज इनके खिलाफ डट जाने की ज़रूरत है। ये सिद्दीक अकबर के सबसे बड़ा आलिम होने पर मैं दलाइल दे रहा हूँ। और सिद्दीक अकबर ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के मौका पर, अच्छा ये जो मुर्तदीन के खिलाफ किताल है ये हदीस भी बुखारी में है हदीस नंबर 1399 और मुस्लिम शरीफ में है हदीस नंबर 124। बुखारी 1399, मुस्लिम 124। जब महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने विसाल फरमाया तो उस वक़्त सिद्दीक अकबर ने एक खुतबा दिया था, वो बड़ा तवील खुतबा है, इतना ज़्यादा तवील हमारे खिताबात की तरह तो नहीं है लेकिन हदीस में से एक लंबी हदीस है। तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया था कि मन काना मिनकुम याबुदल्लाह अल्लज़ी फिस्समा फ़इन्न इलाहु लम यमुत व मन काना याबुदु मुहम्मदन फ़इन्न इलाहु कद मात। ये सारी सुना के फिर आपने कुरान की आयत पढ़ी वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन क़ब्लिहिर रसूल, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं और आपसे पहले भी रसूल जाते रहे हैं। मकसद क्या था इस आयत को पढ़ के कायल करना, मकसद था कि किसी नबी का विसाल फरमा जाना उनकी नबुवत के ख़िलाफ़ नहीं होता, नबियों का विसाल फरमा जाना मुमकिन है, उससे पहले भी इसकी मिसालें मिलती हैं। ये आयत पढ़ के जब आपने खुतबा मुकम्मल किया सहाबा किराम को यकीन आ गया कि वाकई नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल एक दिन होना था। तो यहाँ हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस हदीस को रिवायत करते हैं, वो फरमाते हैं कि लक अन्नन्नास लम यकूनु यालमून अन्नल्लाह अनज़ल हाज़िहिल आया, जब सिद्दीक अकबर ने आयत पढ़ी तो ऐसे लगता था कि लोगों को इस आयत का पता ही नहीं था कि इस आयत से ये इस्तिदलाल भी हो सकता है, किसी के जहन में नहीं था। हत्ता करा अबू बकर, हत्ता के अबू बकर सिद्दीक ने इस आयत को उस मौके पर पढ़ा, ये जैसे लोगों को पता ही नहीं था। इन अल्फाज से और पिछले पूरे खुतबे से और इस आयत से विसाल महबूब पर इस्तिदलाल, ये सारी बातें सामने रखते हुए उलमा ने लिखा है कि इस हदीस से साबित होता है कि अबू बकर सिद्दीक इस उम्मत में सबसे बड़े आलिम थे। ये हदीस
بخاری شریف میں ہے, حدیث نمبر 1241, اور ایک حدیث میں آتا ہے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کان ابو بکر اعلمنا, ابو بکر صدیق ہم میں سب سے بڑے عالم تھے. وہ لمبی حدیث کا ایک ٹکڑا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے ایک بندے کو اختیار دیا ہے کہ اے میرے بندے دنیا میں رہنا چاہتے ہو یا میرے پاس آنا چاہتے ہو. اس بندے نے کہا اے اللہ میں آپ کے پاس جانا چاہتا ہوں. تو یہ بات سن کے ابو بکر صدیق رونے لگے, اور کسی کو سمجھ نہیں آئی تھی. کسی کو سمجھ نہ آنا اور اکیلے صدیق اکبر کو سمجھ آنا, یہ عالمیت کی بنا پر تھا, افہم ہونے کی بنا پر تھا, اور زیرک ہونے کی بنا پر تھا, معاملہ فہم اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا مزاج شناس ہونے کی بنا پر تھا. یہ سارے باتیں بالکل یہی الفاظ, شاید کوئی ایک آدھ لفظ اوپر نیچے ہو, مفہوماً یہ ساری بات مفسرین نے شارحین نے اپنی کتابوں میں لکھی ہیں. اسی حدیث کی شرح میں امام قرطبی نے بھی مسلم شریف کی شرح کے اندر یہی الفاظ لکھے. یہ قرطبی دو ہیں, ایک قرطبی ہیں صاحب تفسیر, دوسرے قرطبی ہیں ان کے استاد. میں صاحب تفسیر قرطبی کے استاد کی عبارت سنا رہا ہوں. اس کتاب کا نام ہے المفہم, وہ مسلم کی شرح ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ صدیق اکبر کے سب سے زیادہ معاملہ فہم ہونے کا یہ ثبوت ہے کہ وہ بات کی گہرائی میں اتر گئے کہ حضور فرما کیا رہے ہیں. حالانکہ حضور نے یہ نہیں فرمایا کہ وہ بندہ کون ہے جس کو اللہ نے اختیار دیا, لیکن صدیق اکبر سمجھ گئے. تو یہاں حضرت ابو سعید خدری فرماتے ہیں کہ صدیق اکبر رونے لگے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا اے ابو بکر رو نہیں, لا تبک یا ابا بکر ان امن الناس علی بنفسہ ومالہ ابو بکر, میرے اوپر جان قربان کرنی ہو تب ابو بکر صدیق سب سے آگے ہے, مال قربان کرنا ہو تب ابو بکر صدیق سب سے آگے ہے. جان اور مال دونوں, اور سن لیں جان پہلے ہے مال بعد میں, حضور نے بولا. تو جان میں آگے ہونا, جان قربان کرنے میں آگے ہونا, یہ سب سے بڑا بہادر ہونے کی وجہ سے ہے, اور مال قربان کرنے میں آگے ہونا سب سے بڑا سخی ہونے کے حوالے سے ہے. لوگ بال کی کھال اتار کر کھینچ کھینچ کر دلائل اپنی مرضی کے ثابت کرتے ہیں. صدیق اکبر کے بارے میں خدا کی عظمت کی قسم, حضور کے واضح واضح الفاظ تعصب کی آنکھ کو نظر نہیں آتے. یہاں ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نے دل میں سوچنا شروع کر دیا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ایک بندے کی بات فرما رہے ہیں تو اس میں رونے کی کیا بات ہے. تو یہاں فرماتے ہیں وہ بندہ جس کی حضور بات کر رہے تھے وہ حضور خود تھے, اور ہمیں بات کی سمجھ نہیں آئی ہوئی تھی. وکان ابو بکر اعلمنا, ابو بکر صدیق ہم میں سب سے بڑا عالم تھا. یہ کانا ابو بکر اعلمنا, عالم سب سے بڑے عالم کو کہتے ہیں. اور اس حدیث کے تحت یہ حدیث پہلے نمبر نوٹ کریں نا, کان ابو بکر اعلمنا, حدیث بخاری میں ہے حدیث نمبر 466, اور مسلم میں حدیث نمبر 6170 6170, بخاری 466, مسلم 6170. اس آیت کے تحت علماء نے لکھا ہے کہ تمام صحابہ ابو بکر صدیق کے سب سے بڑا عالم ہونے پر متفق ہیں. لوگوں کو ایک قول مل جائے تو سنبھالے نہیں سنبھلتے, اور یہاں اجماع نظر نہیں آ رہا, حدیثوں کی تصریحات نظر نہیں آ رہی. اعلی حضرت لکھتے ہیں کہ ان لوگوں کو اگر ہلدی کی ایک گرہ مل جائے تو پنساری بن جاتے ہیں. پشتوں میں کہتے ہیں چندخ پلو ٹسور شو کشمیری اولی دو, مینڈک مٹی کے ڈھیلے کے اوپر چڑھ گیا تو کہتا ہو مجھے کشمیر نظر آ رہا ہے. تو اس پر صحابہ کا اجماع ابن بطال نے لکھا ہے, بخاری کی شرح ہے جلد نمبر 2 صفحہ 11, عمدۃ القاری میں بھی جلد نمبر 4 صفحہ 72, ابن رجب میں بھی ہے, ابن رجب کی فتح الباری ہے, ایک فتح الباری ابن حجر عسقلانی کی ہے, ایک فتح الباری ابن رجب حنبلی کی ہے. امام باقلانی یہاں پر لکھتے ہیں کان رضی اللہ عنہ افضل الامت و ارجحہم ایمانا, ابو بکر صدیق امت میں سب سے افضل تھے اور ایمان میں سب سے راجح تھے, و اکملہم فہما, فہم و فراست میں سب سے کامل تھے, و اوفرہم علما,
और इल्म में सबसे ज़्यादा वाफर इल्म वाले थे। वह अक्सर हम हिलमन हिल्म और दरगुजर में सबसे ज़्यादा कसीर थे। बब ही नतक कौल हो और इसी पर गवाही देता है नबी पाक अलैहिस्सलाम का ये फरमान, लो वोजन ईमान अबी बकरन बे ईमान अहले अर्द रजह ईमान अबी बकरन अला ईमान अहले अर्द। अगर अबू बकर सिद्दीक का ईमान तमाम ज़मीन वालों के ईमान के मुकाबले पर तोला जाए तो बकर सिद्दीक के ईमान का पलड़ा भारी है। ये वैसे तो इब्ने अदी वगैरह में है लेकिन यहाँ इमाम बाकलानी ने अल इंसाफ के सफ़ा नंबर 65 पर यह हदीस नकल की है। और यहाँ अबू शकूर सालमी रहमतुल्लाह अलैह जो किसी एक मौजू पर कोई बहस चली तो बहुत से लोगों ने इनकी किताब को पसंद किया और मशवरा दिया कि इनकी किताब आले सुन्नत के मदारिस में नसाब के अंदर शामिल होनी चाहिए। ये वो बुज़ुर्ग हैं, ये 6वीं सदी के बुज़ुर्ग हैं, बहुत पुराने बुज़ुर्गों में शुमार होते हैं। अकायद की बहुत सारी और अक्सर किताबें इनके बाद लिखी गई, ये इब्तदाई किताबें लिखने वालों में शुमार होते हैं। अकायद पर इनकी किताब है अत-तमहीद फ़ी बयान तौहीद। तो आमतौर पर तमहीद अबू शकूर सालमी के नाम से पुकारी जाती है। बहुत इल्मी किताब है। आप इसमें लिखते हैं व मिनर रवाफिद मन काला, रवाफिज में से ऐसे हैं जिनका कौल है बे अन्न अली कान आलम अमिन अबी बकर व उमर व उस्मान के अली रदी अल्लाह तआला अन्हु अबू बकर उमर और उस्मान से इल्म में आगे थे। ये रवाफिज का कौल है, अहले सुन्नत का नहीं। ये अबू शकूर सालमी ने अत-तमहीद के सफ़ा 182 पर लिखा। और इबन आबदीन शामी जिनके फतवा के बगैर आज मुफ्ती एक कदम भी आगे नहीं चलते, जिनके फतावा का नाम है फतावा शामी, उसे रद्दुल मुख्तार भी कहते हैं। रद्दुल मुख्तार शामी एक ही फतावा के दो नाम हैं। इसमें जिल्द 5 सफ़ा 552 पर आप लिखते हैं हुवा आलमुस सहाबत व अफ़दलहुम, अबू बकर सिद्दीक तमाम सहाबा में सबसे बड़े आलिम भी हैं, सबसे अफजल भी हैं। लीजिए जी, मैंने सिर्फ़ और सिर्फ इबारात दिखाई हैं और आपके सामने दलाइल के ये अंबार हैं। और इंशाअल्लाह अल्लाह की बारगाह में ये दलाइल लेकर जाने वाला यकीनन उस करीम रहीम रहमान की बारगाह में सुरखरू होगा। अच्छा, ये तो था जी एक इल्म के हवाले से बात, और मैंने इस पर तशरीहात दिखाई हैं। वैसे आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह ने वो जो कुरान के अंदर सिद्दीक़ अकबर को अत्का कहा गया है इस पर पूरा रिसाला लिखा है। आला हज़रत की पूरी किताब है अरबी ज़ुबान में और वो अहले इल्म के पढ़ने की किताब है। उसमें उसूल तफसीर और उलूमुत तफसीर और उलूमुल कुरान पर भी आला हज़रत ने इंतहा दर्जे की बहस कर दी है। और उस रिसाले में वो फतावा रज़विया के अंदर मौजूद है। वैसे अरबी में 100 सफ़ा है और फतावा रज़विया में जब वो डाला गया तर्जमे समेत तो उसके सफ़ा 200 से बढ़ चुके हैं। उस रिसाले में आला हज़रत ने लिखा है, मैं उसका खुलासा पेश करता हूँ, कि जब सिद्दीक़ अकबर अत्का हैं तो इन अकरमकुम इंदल्लाह अत्काकुम। कुरान कहता है जो सबसे बड़ा मुत्तकी है वही सबसे ज़्यादा अफजल है। तो आपकी अफजलियत भी इसी आयत से साबित हुई। नंबर 2, अल्लज़ीन आमनू व कानू यत्तकून, वलियों की निशानी ही है कि अल्लाह का वली मुत्तकी होता है। और सिद्दीक़ अकबर सबसे बड़ा मुत्तकी है तो इसका मतलब सिद्दीक़ अकबर सबसे बड़ा वली है। और जिसमें तकवा होता है वो जब अल्लाह से डरता है ना तो फिर किसी और से नहीं डरता, और जो किसी से ना डरता हो वो सबसे बड़ा बहादुर होता है। तो एक आयत से बड़ी बातें साबित हैं। यह है इस आयत में वो जो अल्फाज हैं कि वज़ादहु बस्ततन फिल इल्म, वो बादशाह इल्म में आगे था। तो याद रखो सिद्दीक़ अकबर इस उम्मत में इल्म में सबसे ज़्यादा आगे हैं। बाकी तमाम सहाबा की इल्मियत का इनकार नहीं किया जा रहा, अपना दिमाग भी ठीक कर अपनी नीयत भी ठीक कर। दर्जा बदरजा सब इल्म वाले हैं, सबसे बड़े आलिम की बात हो रही है। अंधे हो कुरान में नहीं है वफौका कुल्लज़ी इल्मन अलीम, हर इल्म वाले से ऊपर इल्म वाला होता है। और आयत का अगला लफ्ज़ है वल जिस्म,
और जिस्म में भी वो बादशाह दूसरों से तगड़ा था। तो जिस्म के हवाले से ये बात याद कर लें, जिस्म में तगड़ा होने का मकसूद क्या होता है? जिस्म में तगड़ा होने का मकसूद बहादुरी होता है। यहाँ इमाम कुर्तुबी ने तीन शेर लिखे हैं और वो जिस्म की और जिस्म में तगड़ा होने की तारीफ, और इसमें से मकसूद जिसामत नहीं होती बल्कि बहादुरी होती है, इस पर इमाम कुर्तुबी ने वो अशआर फिट किए। और सिद्दीक़ अकबर का सबसे ज़्यादा बहादुर होना बहुत सारे दलाइल से, आलमियत के बाद जो अगला जो लफ्ज़ आ रहा है वो भी इसी तरह दलाइल से साबित है। मैंने बताया कि अल अतका से जिस तरह आलम होना साबित है या आलम होना साबित है, इसी तरह अल अतका से अशजा होना भी ज़ाहिर हो रहा है। और नबी अकरीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफ़ा हरम शरीफ में दाखिल हुए, आगे 7 या 8 काफिर बैठे हुए थे, वो घात लगाए बैठे थे। आका जैसे ही तशरीफ़ ले गए वो सब खड़े हो गए और आका से झगड़ना शुरू कर दिया, आप हमारे बुतों को बुरा कहते हैं? आका ने फरमाया हाँ मैं बुरा कहता हूँ। तो आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तन्हा थे, वो बहुत सारे थे। एक बंदा दौड़ता हुआ सिद्दीक़ अकबर के पास गया, या अबा बकरिन अदरक साहिबक, अबू बकर अपने यार को पहुँच। वो घर का कोई काम कर रहे थे, लकड़ी काठी को रस्सी वगैरह सीधी कर रहे थे, उधर ही फेंका। ये हदीस कई किताबों में है, तो ये जो सिद्दीक़ अकबर के पास पैगाम पहुंचा ये किसी और किताब में है। वो जो झगड़ा हुआ और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ तन्हा उन सब का मुकाबला कर रहे थे, ये बुखारी शरीफ में है। कुछ हिस्से इसके मुस्तदरक हाकिम में हैं, तो मैं सारी सूरत हाल आपके सामने रख रहा हूँ। सिद्दीक़ अकबर जब पहुँचे तो व यदा हाजा व यजुर हाजा व युतल तिल हाजा व यदु हाजा, आपने किसी को धक्का दिया, किसी को घसीटा, किसी को उधर फेंका। अकेले सिद्दीक़ अकबर ने ऐसा सर डा के उनके साथ जंग की कि उन सब ने हुजूर की बजाय सिद्दीक़ अकबर के साथ झगड़ना लड़ना शुरू कर दिया कि ये अकेला होकर हमें ले गया। उनमें से एक चीखा कि ये है कौन, समझ नहीं आ रही। अब मक्का के रहने वालों को मक्का का एक मारूफ तरीन आदमी और सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल शख्सियत वो पहचानी नहीं जा रही थी। वजह क्या थी? वो इस बेजिगरी से लड़ रहे थे, उनके सीने और उनके पेटों पे उनके टकरें ऐसी मार रहे थे कि उनको बंदे का हुलिया नज़र नहीं आ रहा था कि है कौन। ये सवाल बता रहा है कि सिद्दीक़ अकबर उनको इस तरीके से टकरे थे कि उनको नज़र ही नहीं आ रहे थे कि है कौन। एक दूसरे से पूछने लगा, कोई हज़ारों तो वो थे नहीं, वो 7-8 आदमी थे टोटल, बंदा पहचानना कौन सा मुश्किल था। क्यों सवाल किया गया? इसलिए कि सिद्दीक़ अकबर अकेले ने उनकी लंब निकाल दी थी। फिर दूसरा बोला जिसने पहचाना हुआ था, उसने कहा हो वह इब्न अबी कुहाफा था मजनून, ये अबू कुहाफा का बेटा अबू बकर है अपने महबूब का दीवाना। मजनून काफरों ने कहा, तो जिसे यार के लिए लोग मजनून कहे ना वो सबसे बड़ा साहिब ईमान होता है। मैं सिद्दीक अकबर की दलेरियां बता रहा हूं। ये हदीस जो इसका जो अज्जा बुखारी में है वो बुखारी की हदीस नंबर है 3678 और पीछे जो आपने हदीस पढ़ी है बुखारी मुस्लिम में कि इन अमन्ना से अली जब नफ्से ही व माल ही, अबू बकर मेरे ऊपर जान कुर्बान करने में भी अबू बकर आगे है, माल कुर्बान करने में भी अबू बकर आगे है। तो वहाँ अल्फाज अमन नन्नास, मेरे ऊपर सबसे ज़्यादा एहसान, मैंने अदबन एहसान का तर्जमा खिदमत किया है। वरना अक्सर उलमा ने एहसान का लफ्ज़ ही इस्तेमाल किया हुआ है। वो एक आद आलम ने कहा है कि एहसान की बजाय खिदमत कह दें, तो हमने उस एक आद के कौल को इसलिए एहतियातन इख्तियार कर लिया है कि मामला ज़रा ऐसा है कि ख़ास तौर से आज कल चूँकि हमारी जो गुफ्तगू सुनते हैं उनके अंदर शराफत नहीं है, इंसानियत नहीं है, बात का बतंगड़ बनाएंगे, सुनेंगे कुछ बताएंगे कुछ। ये हदीस पहले मैं बता के आया हूँ बुखारी में है कि मेरे ऊपर सबसे ज़्यादा एहसानात या खिदमात ये अबू बकर सिद्दीक़ की हैं, और जान कुर्बान करने से के हवाले से खिदमात
बुखारी हदीस नंबर 467 467। और एक और हदीस में आता है, उसके अल्फाज इस तरह हैं, वो अलग हदीस है, वासानी बिनफ्से ही व माले ही, अबू बकर सिद्दीक ने मेरी मदद की, मेरी खिदमत की, बिनफ्से ही पहले अपनी जान से, व माले ही फिर अपने माल से। ये भी बुखारी मुस्लिम हदीस है। अज़ान ग्रामी, हदीसों के अंबार हैं कि नहीं, लफ्ज वाज़े हैं कि नहीं, कोई खिंचा तानी नहीं है ना, जी चूंके चुनाचे लिहाजा साबित हुआ, ऐसा नहीं है। और हदीस में आता है, और सुनी हदीसें, जंगे बद्र में जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहरा देने के लिए एक सहाबी चुनना था, सैयद अली मुर्तजा रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, अल्लाह की कसम कोई बंदा ये रिस्क नहीं ले रहा था कि इतनी भारी जिम्मेदारी मैं कैसे कबूल करूँ, लेकिन अबू बकर सिद्दीक अपनी तलवार लहराता हुआ आगे बढ़ा और नबी पाक अलैहिस्सलाम के पास अरीश के अंदर या हुजूर थे या अबू बकर सिद्दीक थे। वो जो लोग पूछते ना जंगे बदर में अबू बकर कहाँ थे, तो सुन लो, अबू बकर सिद्दीक हुजूर के साथ अरीश बदर के अंदर मौजूद थे। और मुर्तजा करीम रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि शाहिरन सैफहू, अपने तलवार को लहराता हुआ खड़ा रहा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जो खतरा बढ़ता था अबू बकर सिद्दीक उसे आड़े हाथों लेता था। एक दफ़ा सैयद अली मुर्तजा रदियल्लाहु ताला अन्हु लोगों में खड़े हो गए, कहने लगे, लोगों मुझे बताओ इस उम्मत में सबसे बड़ा बहादुर कौन है। मुख्तलिफ जवाबात है, किसी ने कहा आप हैं, आप रदियल्लाहु ताला ने फरमाया, मैंने जब भी किसी को चैलेंज दिया है तो अपने बराबर वाले को ललकारा है, अपने से तगड़े आदमी को या अपने से ज़्यादा लोगों को चैलेंज देना और उनसे टकरा जाना बहादुर वो होगा, मुझे उसका नाम बताओ। फिर आपने खुद बताया, मुझे पीछे मैंने सारी हदीसें सुनाई है ना, वो हदीसें मौलाए मुर्तज़ा रदियल्लाहु ताला ने उस वक़्त खड़े होकर लोगों को सुनाई, ये अलग किताब में है। ये वाकया सैयद अली मुर्तज़ा रदियल्लाहु ताला अन्हु का लोगों को सिद्दीक अकबर की बहादुरी और अशजाइयत साबित करने के लिए इरशाद फरमाना, ये अलग किताबों में है। आपने वो बुखारी वाली हदीस जो बुखारी में है उसका भी तज़किरा फरमाया, फरमाया जब हुज़ूर अलैहिस्सलाम मस्जिद हराम में तशरीफ़ ले गए तो काफरों ने आपसे झगड़ना शुरू किया, आप यहां भी कसम उठा के कहते, अल्लाह की कसम हुजूर के करीब कोई नहीं जा रहा था सिवाय अबू बकर सिद्दीक के। और जंगे बदर में भी अरशे के नीचे, वहां भी आप कसम उठाते हैं, वो अलग कसम उठाई, यहां अलग कसम उठाई, अल्लाह की कसम हुजूर के पहरे की जिम्मेदारी सिद्दीक अकबर के सिवा कोई कबूल नहीं कर रहा था। अबू बकर सिद्दीक आगे बढ़े तलवार को लहराते हुए और हुजूर की तरफ आने वाले हर खतरे को आप इंतहाई बहादुरी से डील करते थे। अब आखिर में फरमाते हैं, फहाजा अशजाउन नास, ये है तमाम लोगों में सबसे बड़ा बहादुर, हाजा अशजा, यह है सबसे बड़ा शजा। ये हदीस कहाँ है, मजमा ज़वायद में हदीस नंबर 14333 14333। इस हदीस के अज्जा अपने अपने जगह पे अलग मौजूद हैं, वहाँ वो सही हैं, और यहाँ इसकी मजमूई सनद जो आखिर पे मौला मुर्तज़ा ने तमाम बातें इकट्ठी करके इरशाद फरमाई हैं, इसकी सनद भी हसन है। यह हदीस सिद्दीक अकबर इस उम्मत में सबसे बड़े आलिम हैं और सबसे ज़्यादा बहादुर हैं। और वैसे भी आयत पर गौर कीजिए, ज़्यादा हो बस ततन फिर इल्म वल जिस्म, पहले नाम नंबर किस चीज़ का है, इल्म का, तो आलमियत सिद्दीक अकबर साबित हो गई, तो यही एक चीज़ इसका मुकद्दम होना बता रहा है कि जिस्म पर इल्म मुकद्दम होता है। चे जाए कि बहादुरी में भी सिद्दीक अकबर सबसे ज़्यादा आगे हों। फ़कीह साहब ज़रा गौर से काम लेना, फ़काहत को इस्तेमाल करना। एक बात और करूं, ज़्यादा काबिल तवज्जो है, जहाँ तक जिस्म के लिहाज से तगड़ा होने का ताल्लुक है, उसके बारे में कहीं अगर नस मिलती है, दलील बाकायदा हुजूर का फरमान मिलता है, तो जहाँ तक हमारा मुतालिया है वो उमर फारूक के बारे में मिलता है। वो कैसे, बुखारी और मुस्लिम में हदीस है,
नबी अकरीम सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम फरमाते हैं, वो लंबी हदीस के अल्फाज हैं, चंद अल्फाज जो आपको सुनाने लगा हूँ। लम अर अबकरियन यफरी फरियहू, मैंने उमर जैसा कोई जिम्मेदार और होशियार और तगड़ा आदमी नहीं देखा, उमर जैसा हिम्मत करके दिखाने वाला कोई और बंदा मैंने नहीं देखा। ये हुजूर फरमा रहे हैं, हुजूर ने नहीं देखा तो फिर इसका मतलब क्या है, है ही कोई नहीं। और ये हदीस बुखारी में मुतअद्दिद मकामात पर है और मुस्लिम में भी है। बुखारी में है हदीस नंबर 3633 और मुस्लिम में है 6195। मुस्लिम के अल्फाज ये भी हैं, ज़रा फालतू अल्फाज भी सुन लीजिए। नबी अकरीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ फरमाया लम अर अबकरियन यफरी फरियहू, तो मुस्लिम के जायद अल्फाज हैं फलम अरा नज़अ रजुलिन क़त्त अक़वा मिन्हु, मैंने किसी बंदे को कुएं का डोल निकालते हुए ऐसा नहीं देखा जो उमर फारूक से ज़्यादा कवी हो। अक़वा, लो जी लफ्ज़ क़ुव्वत मौजूद है, समझने वाले के लिए तो लम अर अबकरियन यफरी फरियहू का भी यही मतलब है, लेकिन अक़वा का लफ्ज़ भी मौजूद है। और एक और हदीस में आता है, उमर फारूक जब हरम शरीफ गए तो नबी अकरीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको नसीहत फरमाई, या उमर, ए उमर, इन्नक रजुलुन कवियुन, इन्नक रजुलुन कवियुन, आप एक ताकतवर आदमी हो। ला तुज़ाहिम अलल हजरे, हजरे अस्वद पर रश न करना, लोगों के साथ टकराव से बचना। फतूदिद दईफ़, ऐसा ना हो कि गरीबों को पीस के रख दो, कमज़ोरों को ज़ईफ़ों को पीस के न रख देना, उनको अजियत न देना, तकलीफ न देना। क्यों? आप एक तगड़े आदमी हो। यहाँ कवि का लफ्ज़ है और पिछली हदीस में अक़वा का लफ्ज़ है, और लम अर अबकरियन यफरी फरियहू के अल्फाज हैं। ये तसरीहात किसी और के बारे में नहीं है। वैसे अल्लाह के सब प्यारे थे, तमाम साहबा बहादुर हैं, चारों खुलफाए राशिदीन बहादुर हैं। उमर फारूक जैसा बहादुर कौन होगा कि सारे अपने अपने तौर पर हिजरत करके जा रहे थे, उमर फारूक हरम में गए, काफरों की टोलियां टोलियां बैठी थीं, हर टोली के पास गए, मैं हिजरत करके जाने लगा हूं, जिसने अपनी बीवी रंडी करानी हो, बच्चे यतीम कराने हो, वेलकम, मेरे पीछे आ जाओ। बहादुर है कि नहीं? और वो जो अपने बिस्तर पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को छोड़ कर गए थे, और काफरों को कुछ पता नहीं था कि ये हुजूर हैं या अली हैं, और वो हुजूर का समझ करके, हुजूर आराम फरमा हैं, इंतहा दर्जे का कदम उठा सकते थे कि नहीं, तो दुश्मन को बताए बगैर कि ये सोया हुआ कौन है, अपने ज़िंदगी दाव पे लगा के बिस्तर पे लेट जाना, ये किसका काम है? अली अल मुर्तज़ा का काम है। जना है कि नहीं? बहादुर है कि नहीं? तो सुना, बहादुरी की बातें अपनी अपनी जगह पे हर एक में मुसल्लम है। और जिस हस्ती को नबी पाक अलैहिस्सलाम सारी जिम्मेदारियां सौंपना भी अपनी जगह पे, ये सारे रिस्क काफरों के पास जा जा के कहना कि मेरे पीछे आ सकते हो तो आ जाओ, हुजूर का बिस्तर संभालना भी बहुत बड़ी बात है, इन सब की अजमतों को सलाम है। बहादुरियां एक दूसरे से बढ़कर हैं, हर हर मौके पर हर हर ने अपने अपने अंदाज में जौहर दिखाए हैं। लेकिन ये भी तो यार याद रखो ना कि जो हुजूर की अपनी ज़ात के साथ सफ़र कर रहा था, उससे बड़ा रिस्क किसने लिया, उसको भी तो बहादुर मान लो। तो हर चीज़ अपने अपने जगह पे है कि नहीं? तो ईमान होता ही उसमें है जो हर किसी की बहादुरी को उसके मौके के ऊपर कमा हक को तस्लीम करता चला जाए। सुना, सुन्नियों के मुखालफों के खिलाफ काम करना इस्लाम का दिफा है, और सुन्नियों की मुखालफत करने वालों के पास क्या है? अल्लाह की कसम, अद्धी इत्तिला,
झूठे अंदाजे, बदगुमानियां, नियत में शक। इसके सिवा आप इनकी तलाशी रहें, इंशाल्लाह मैं अल्लाह के दर से उम्मीद रखता हूं, मैं दावा नहीं कर रहा, मामले अल्लाह के हैं, लेकिन इनके पल्ले से हमारे खिलाफ बदगुमानी के सिवा क्यामत के दिन भी कुछ नहीं निकले। जान दे उन्होंने अगे जरा, मैं समझा रहा हूं बदगुमानी ना करो। हम कसमें उठाते हैं कि हम सहाबा के भी गुलाम हैं, अहले बैत के भी गुलाम हैं, इनको ना कसम का एतबार है ना हमारे दलाइल का एतबार है। बताओ जरा, अली मुर्तजा के बिस्तर पर लेटने की बात किसने की? सुन्नी ने। लेकिन सिद्दीक अकबर के साथ जाने की बात से सिद्दीक अकबर का सबसे ज्यादा बहादुर होना साबित किसने किया? सुन्नी ने। इसको पीड़ कहां पड़ी जब सिद्दीक अकबर की बारी आई? बाकी कोई मसला नहीं। सिद्दीक अकबर सबसे बड़े आलिम भी हैं, सबसे ज्यादा बहादुर भी हैं। अब मैंने उमर फारूक का सबसे ज्यादा कवि होना साबित किया, तो अब उमर फारूक और अबू बकर सिद्दीक में तरजीह खिलाफत के वक्त किसको मिली? अबू बकर सिद्दीक को। तो कवि होने की तस्रीहात तो उमर के बारे में थी, तो सिद्दीक अकबर को तरजीह कुव्वत की बिना पे मिली या बहादुरी की बिना पे मिली? बहादुरी की बिना पे मिली, इसलिए कि कुव्वत में से भी मकसूद क्या होता है? बहादुरी। वलाकिन कान अबू बकर अशजा मिन उमर। अबू बकर सिद्दीक उमर फारूक से ज्यादा बहादुर थे। व ऐदन, और यह भी बात है कि अल इल्म मुकद्दम अल अल जिस्म, इल्म मुकद्दम है जिस्म पर। وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين। और इनके नबी ने इनसे फरमाया, बेशक इसकी सल्तनत की निशानी तुम्हारे पास संदूक का आना है जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से दिलों का सुकून है और कुछ बची हुई चीज़ें हैं उन अशिया में से जो मुअज़्ज़म मूसा और मुकर्रम हारून ने छोड़ी, उठाए हुए होंगे इसे फरिश्ते, बेशक इसमें तुम्हारे लिए ज़रूर बड़ी निशानी है अगर तुम मोमिन हो। ये आयत भी सुनी और तर्जमा भी आपने सुना। इस आयत से पता चलता है कि नबी ने जो कहा था कि ये जो मैंने बादशाह तुम्हारे ऊपर मुकर्रर किया है, इसके बादशाह होने का तुम्हारे लिए निशान यह है। नबी तो अल्लाह से पूछ के बता रहे थे, लेकिन लोगों के इत्मीनान के लिए फरमाया कि इसकी निशानी मैं तुम्हें बता देता हूँ, तुम्हें कन्फर्म हो जाएगा कि अल्लाह की तरफ से मुकर्रर शुदा है कि तुम्हारे पास वो ताबूत पहुँचने वाला है। कौन लाएगा इन्हें? वो नज़र नहीं आएंगे, ज़ाहिर है वह फरिश्ते होंगे। तुम्हारे पास एक ताबूत पुराने वक्तों का, अगले बुज़ुर्गों की और अम्बिया अलैहिस्सलाम की निशानी है, वो पहुँचने वाला है जिसमें आले मूसा और आले हारून के तबर्रुकात और निशानियाँ बंद हैं। तहमिलहुल मलाइका, तस्री मौजूद है कि उसे फरिश्ते उस ताबूत को उठा के ले आएंगे, और ज़ाहिर है फरिश्ते लोगों को नज़र नहीं आएंगे और ताबूत आ जाएगा तो इनको यकीन फराम करने के लिए ये काफ़ी होगा। तो इन्ना फी ज़ालिक लआयतल लकुम, ये तुम्हारे लिए पहचान का ज़रिया होगा, निशानी होगी, मौजज़ा होगा। मौजज़ा इस नबी का होगा और निशानी और पहचान होगी उस बादशाह के अल्लाह की तरफ से मुकर्रर किए जाने पर। अब यहाँ वो ताबूत कहाँ से आया, उस ताबूत के अंदर क्या कुछ था, कौन कौन सी निशानियाँ थीं, किस वक्त से वो ताबूत महफूज चला आ रहा था, वो कहाँ रखा हुआ था, ये सारी डिटेल किसी कन्फर्म किताब में नहीं है। कुरान का मतन और अल्फाज बता रहे हैं कि वो ताबूत था, उसमें आले मूसा और आले हारून के बकिया जात थे, उनकी निशानियाँ थीं, खा वो असा हो या कुछ और तबर्रुकात हों। तो ताबूत का अगले बुज़ुर्गों की निशानियों पर मुश्तमिल होना और किसी जगह पर महफूज होना और उसका अब सामने आ जाना इस बादशाह के सच्चा होने के निशाने के तौर पर, ये पढ़ लेने से जो कुछ अल्लाह ताला बताना चाहता है वो बिल्कुल समझ आ रहा है।
अब ये बारीकियाँ कि वो कब था, कहाँ था, कैसे आया, कितना सफ़र किया, किस जगह पर उतारा गया, कैसे उसको चेक किया गया, उसको कैसे खोला गया, उसके अंदर से क्या क्या बरामद हुआ, ये सारी की सारी बातें बताना अल्लाह ताला का ना मकसूद है न ही किसी मोतबर किताब में ये मिलती हैं। इस बारे में जितनी रिवायात किताबों में मौजूद हैं सब इसराइलियात हैं। सब क्या हैं? इसराइलियात हैं। और बहुत किताबों में वो इसराइलियात मौजूद हैं। और मैंने आपको बताया कि हमने अपनी इस किताब में इसराइलियात को जगह नहीं दी, हमने इतना लिख दिया है कि इस ताबूत का वजूद है और इसके अंदर तबर्रुकात का पाया जाना, ये तबर्रुकात इसमें मुमकिन थे, लेकिन आखिर में हमने लिख दिया है कि सारी बातें इसराइलियात हैं, लिहाजा हम इसकी बारीकियों में नहीं गए। فَلَمَّا فَصَلَ طَالُوتُ بِالْجُنُودِ قَالَ إِنَّ اللَّهَ مُبْتَلِيكُمْ بِنَهَرٍ فَمَنْ شَرِبَ مِنْهُ فَلَيْسَ مِنِّي وَمَنْ لَمْ يَطْعَمْهُ فَإِنَّهُ مِنِّي إِلَّا مَنْ اغْتَرَفَ غُرْفَةً بِيَدِهِ فَشَرِبُوا مِنْهُ إِلَّا قَلِيلًا مِنْهُمْ فَلَمَّا جَاوَزَهُ هُوَ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ قَالُوا لَا طَاقَةَ لَنَا الْيَوْمَ بِجَالُوتَ وَجُنُودِهِ قال الذين يظنون أنهم ملاقوا الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين। फिर जब तालूत अपने लश्करों को लेकर शहर से जुदा हुआ तो उसने अपने साथियों से कहा, बेशक अल्लाह तुम्हें एक नहर से आजमाने वाला है, तो जिसने इससे पिया तो वो मुझसे नहीं और जो इसे ना पिए तो बेशक वो मेरा है, मगर जो एक चुल्लू अपने हाथ से ले ले। तो सब ने इससे खूब पिया सिवाय थोड़े आदमियों के इनमें से। फिर जब वो तालूत और ईमान वाले जो उनके साथ थे नहर से गुज़र गए तो नाफरमानी करने वालों ने कहा, आज हम में ताकत नहीं जालूत और उसके लश्करों से लड़ने की। उन लोगों ने कहा जिन्हें यकीन था कि वो अल्लाह से मिलने वाले हैं, बहुत सी कलील जमातें गालिब आ गईं कसीर जमातों पर अल्लाह के हुक्म से, और अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। जब तालूत बादशाह अपने लश्कर को लेकर निकले, रास्ते में एक नहर आती थी तो उन्होंने कहा कि रास्ते में तुम्हारा एक इम्तिहान है, इस नहर में से तुमने नहीं पीना, कोई एक आध चुल्लू पी ले तो उसको माफ़ी होगी, रज के नहीं पीना, लेकिन उनमें से चंद आदमियों के सिवा सब ने खूब सैर होकर पानी पी लिया। ये आप पीछे से देखते आ रहे हैं ना, पहले पारे के इब्तदा से ही बात शुरू हो जाती है। ये बड़ी अजीब कौम थी, तरह तरह की नाफरमानियाँ, अपने नबियों पर तरह तरह के सवालात, तरह तरह की फरमाइशें, और एक अता और एक फरमाइश को पूरा हो जाने के बाद फिर उस पर कायम ना रहना और हर मोड़ और हर मौके पर नाफरमानी करना, इनका यह वतीरा था। और अजीब बात, यहूदियों की एक ख़ास निशानी है, अपनी आँखों से मौजज़ा देख लें या अपनी आँखों से किसी वली की करामत देख लें, उसके बावजूद अपनी ज़िद पर अकड़े रहते हैं। जो लोग जमात कलीला के नाम से यहाँ पर याद किए गए हैं कि चंद आदमी थे जो कहने में रहे, बाकी सब ने नाफरमानी की और पानी पी लिया, तो यहाँ भी अगले अल्फाज हैं कि जब ये नाफरमानी कर चुके और फिर जंग के लिए जब हुक्म हुआ तो कहने लगे जी कि ला ताकत लना अल्यौम, आज हमारे अंदर कोई ताकत शक्त नहीं है, जालूत का लश्कर बहुत बड़ा है। तो जो मुत्तकी लोग थे, और यही वो लोग थे जिन्होंने पानी भी नहीं पिया था, कहने लगे कम मिन फ़ियतिन कलीलतिन गलबत फ़ियतिन कसीरतम बिइज़्निल्लाह। बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि अल्लाह के इज़्न से थोड़ा सा ग्रोह बड़े ग्रोह पर गालिब आ जाता है, लिहाजा नबी हमारे साथ हैं, अल्लाह का मुकर्र किया हुआ बादशाह हमारे साथ है, निशानियाँ हम देख चुके हैं, हम थोड़े होने के बावजूद ज़्यादा लोगों के साथ टकरा जाने के लिए तैयार हैं। तो ये वो तादाद थी जिसके बारे में मैंने पहले बताया कि ये 313 थे बदर के सहाबा की तादाद के बराबर। वल्लाहु मअस्साबिरीन, ये अल्लाह ताला की मदद और नुसरत सब्र करने वालों के साथ होती है। यहाँ फिर इसराइली रवायात काफ़ी हैं जिनकी हमें मोहताजी कोई नहीं, हमने उन अकवाल को और उन इबारात को यकसर छोड़ दिया है और बयान करना दुरुस्त नहीं समझा। अल्लाह ताला महफूज फरमाए, इंसान ख़ता का पुतला है, पूरी कोशिश रही है कि अपनी किताब में इस किस्म की बातें ना आएं। इसराइलियात तो दूर की बात है, मौजू हदीसें भी दूर की बात है,
पूरी हिम्मत लगाई है इस तरफ कि इसमें कोई ज़ईफ हदीस भी ना आए, कम अज़ कम हसन हो या फिर सही हो। यहाँ जो लोग इजमा और जमहूर के मुनकर हैं वो एक सवाल उठाते हैं कि इस आयत में है कि थोड़ा गिरोह बाज़ुकात बड़े पे गालिब आ जाता है, तो वो उनका कहना है कि जी अकलियतें बाज़ुकात गालिब आ जाती हैं, तो इजमा कोई हुज्जत ना रहा। भाई थोड़ी फौज का ज़्यादा फौज पर गालिब आ जाना ये एक अलग चीज़ है, इसका इजमा से कोई ताल्लुक नहीं। थोड़े मुसलमान हों और ज़्यादा काफ़र हों, जैसा जंग बदर में हुआ या जैसा जालूत बादशाह का मुकाबला करने वाली तालूत बादशाह की फ़ौज का मामला था, तो एक तरफ मुसलमान थे 313 और दूसरी तरफ काफिर थे, तो मुसलमान थोड़े हों तो काफिरों पर गालिब आ जाएँ, तो इसका ताल्लुक इजमाए उम्मत से क्या बना? कुछ भी नहीं। इजमाए उम्मत तो मुसलमानों के अंदर अंदर होता है, यहाँ एक तरफ काफिर हैं दूसरी तरफ मुसलमान हैं, तो मुसलमानों का थोड़ा होना काफरों के मुकाबले पर है, जबकि इजमाए उम्मत मुसलमानों के अंदर अंदर या जमहूर मुसलमानों के अंदर अंदर के जमहूर हुआ करते हैं। लिहाजा ये सवाल उठाने वालों ने हसब आदत हसब दस्तूर एक शरारत की है, इसका ताकीक के साथ कोई ताल्लुक नहीं। जहाँ तक मुसलमानों की अपनी अक्सरियत का ताल्लुक है तो वो हदीस शरीफ में आता है कि इत्तबियु सवाद अल आज़म, मेरी उम्मत के हमेशा बड़े ग्रोह की पैरवी करना। तो उम्मत की जब बात आती है तो उम्मत का बड़ा ग्रोह मुराद होता है, और जब काफरों के मुकाबले पे मुसलमानों की बात आती है तो मुसलमानों की तादाद कभी ज़्यादा हो सकती है कभी थोड़ी हो सकती है, ज़्यादा भी होती है थोड़ी भी होती है। अब फतह मक्का के मौके पर मुसलमान कितने थे? 10,000, बहुत बड़ी तादाद थी। और जंग बदर में कितने थे? 313, यानी 1/3 हिस्सा उनके, वो 1,000 थे, तो थोड़े ज़्यादा पर गालिब आए। वहाँ मुसलमान फतह मक्का के मौके पर खुद तादाद में ज़्यादा थे और ज़्यादा उन पर गालिब आए, तो कभी ज़्यादा गालिब आ जाते हैं कभी थोड़े गालिब आ जाते हैं। ज़्यादा थे तो भी मुसलमान थे, थोड़े थे तब भी मुसलमान थे, दोनों मिसालें मिलती हैं। लेकिन उम्मत का इजमा हमेशा ऐसे होगा कि हमेशा अक्सरियत हक पर होगी। और ये भी बात समझ लें, बता देनी चाहिए कि हमारे उलमा ने लिखा है, इमाम आले सुन्नत शाह अहमद रज़ा खान बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने फतावा रज़विया में लिखा है कि ये जो सवाद आज़म है ये हमेशा ठीक होगा, और इस हदीस का ताल्लुक अकायद से है। ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين। और जब वो सामने आए जालूत और उसके लश्करों के, उन्होंने अर्ज किया ए हमारे डाल दे हम पर सब्र और साबित कदम रख हमें और मदद फरमा हमारी कुफर करने वाली कौम पर। जब आमना सामना हुआ तो मुसलमानों ने तालूत की फौज ने हजरत इश्मवील अलैहिस्सलाम के उम्मतियों ने अल्लाह से दुआ मांगी, और रब्बना अफ़रिग़ अलैना सब्रन, ए अल्लाह हमारे ऊपर हमारा सब्र बहा दे, इंतहा दर्जे का सब्र हमें अता फरमा दे, वसब्बित अक़दामना हमें साबित कदम रखना। डट जाना, हिम्मत दिखाना ज़रूरी होता है, और साथ साथ अल्लाह से साबित कदमी की दुआएँ मांगते रहना ये भी ज़रूरी होता है ताकि किसी किस्म का फ़ख्र और तकबर पैदा ना हो और अल्लाह ताला की मदद शामिल हाल रहे। मंसूरना अल-क़ौमिल काफ़िरीन, और काफ़िरों के मुकाबले पे हमारी मदद फरमा। आज भी मुसलमानों की दुश्मन का मुकाबला करते वक्त यही दुआ होनी चाहिए। जब ये मुसलमान फ़ौज ने दुआ की तो ज़ाहिर है तमाम फ़ौजियों को इस दुआ का बजक वक्त कैसे पता चल गया कि यह दुआ करनी है? इसका मतलब है कि अल्लाह के नबी ने उनको ये दुआ समझाई थी तो उन्होंने ये दुआ मांगी थी। आगे चलिए। فهزموهم بإذن الله وقتل داوود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين। तो उन्होंने इनको शिकस्त दे दी अल्लाह के हुक्म से, और दाऊद ने जालूत को कत्ल कर दिया, और अल्लाह ने इन्हें सल्तनत और हिकमत अता फरमाई, और जो चाहा इन्हें इल्म अता फरमाया।
और अगर ना होता अल्लाह का दफ़ा करना बाज़ लोगों को बाज़ से, तो ज़मीन ज़रूर तबाह हो जाती, लेकिन अल्लाह फजल फरमाने वाला है तमाम जहानों पर। तो अल्लाह के इज़्ज़त से मुसलमानों ने काफ़रों को शिकस्त दी और कतल दाऊद जालूता, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने मुखालिफों के बादशाह जालूत को कत्ल किया। ये हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम मुसलमानों की फ़ौज में शामिल थे, अभी आप इब्तदाई उम्र में थे, नौजवान थे और आप फ़ौज में मौजूद थे, लेकिन अल्लाह ताला ने आपकी नबूवत अभी तक ज़ाहिर नहीं की थी। किसी को पता नहीं था कि अल्लाह के नबी होंगे या अल्लाह के नबी हैं। व आताहुल्लाहुल मुल्का वल हिकमता, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने हुकूमत दी और हिकमत दी। हिकमत की तफसील पहले गुजर चुकी है। हिकमत का लफ्ज़ मुख्तलिफ मकामात पर आता है, तो सियाक व सबाक की रोशनी में उलमा ने इसके मुख्तलिफ मानी बयान किए हैं, यहाँ इसका यह माना है, यहाँ इसका यह माना है। कभी हिकमत से मुराद सुन्नत भी हो सकती है, कभी हिकमत से मुराद नबुव्वत भी हो सकती है, कभी इससे मुराद किताब भी हो सकती है। जैसा मौका होगा वैसा माना होगा। व अल्लमहु मिम्मा यशा, और अल्लाह ने उनको वो इल्म अता फरमाया जो चाहा। अगले अल्फाज हैं, वलौला दफ़ुल्लाहि अन्नास बादहुम बिबाद लफसदतिल अर्द, अगर अल्लाह ताला बाज़ लोगों को बाज़ लोगों के ज़रिए से दफ़ा ना करे तो ज़मीन फसाद से भर जाए। ये बाज़ लोगों को बाज़ लोगों के ज़रिए से हटाना और हांकना, दफ़ा करना, ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी हिकमत अमली का मज़हर है। पूरी दुनिया में ऐसा होता आया है, अब भी हो रहा है और होता रहेगा। इंसानों के आपस में लड़ने में भी दुनिया के अंदर सफाई होती है, आपस में इख्तलाफात करने में भी एक पहलू जहां शिद्दत अख्तियार कर जाए तो मनफी पैदा होता है, लेकिन अगर इसलाह की ज़हनियत हो तो बहुत बड़ा फ़ायदा भी होता है। बाहमी गुफ्तगू में अगले की बात को सुनने समझने वाले लोग अगर इसलाह चाहते हों तो वो अगर गलत बात कह भी दें तो अपने कहे पर गौर कर लेते हैं कि मैंने कोई बात गलत तो नहीं की। जब किसी से कोई इख्तलाफ करे तो उसका अदब यह है कि आप फौरन सोचें, अपने ज़मीर से पूछें मैंने गलत तो नहीं किया। बेशक अपने साथियों से, दीगर उलमा से मशवरा कर लें, मैंने गलत तो नहीं किया। जब आप ठीक हैं तो अपने ज़मीर को मुतमिन करने के बाद अगले के टांग अड़ाने को मैं उसकी शरारत समझकर उसकी बदकिस्मती पर ज़्यादा से ज़्यादा रोया ही जा सकता है। अपने ज़मीर के इत्मीनान के बाद आप मुतमिन हो जाएं। हर बंदे से उलझने की ज़रूरत नहीं होती, अपना वक्त ज़ाया ना करें। तो ये एक मुस्बत पहलू भी होता है इख्तलाफ में कि शरीफ आदमी अपनी इसलाह कर लेता। इस वक्त भी जो दुनियावी सतह पर जो कुछ हो रहा है, बंदे बंदों को दफ़ा करते रहते हैं। दफ़ा अरबी का लफ्ज़ है, तो इसका अपना माना होता है। ये वापस होना या वापस करने को कहा जाता है, ये पंजाबी वाला दफ़ा नहीं है। इसका मतलब होता है हटाना, रिवर्स करना। इस वक्त अगर कोई मुल्क अपने ताकत के लिहाज से तगड़ा है तो एक वक्त आना है कि इसको भी कुछ लोगों ने, हो सकता है उसके अंदर से पैदा हो जाएं, पासबां मिल गए काबे को सनम खाने से, पता नहीं कहां से खड़े हो जाएंगे। अल्लाह पाक जल्ले शानहू अपने बंदे खड़े कर देगा जो ऐसे लोगों का इलाज कर देंगे। हम लोगों के हौसले पस्त होते हैं, हम साल दो साल में इनकलाब देखना चाहते हैं, और इस कायनात के अंदर अल्लाह के लाए हुए इनकलाबात सदियों पर मुहित होते हैं। आप हौसला रखें, कोई ज़रूरी नहीं कि आप इस इनकलाब को आंखों से देखें, आपकी नस्लें देख लेंगी। ये वक्त आएगा कि अल्लाह ताला का जालिमों को हटाना वकूफ़ पज़ीर होगा। नफ्सियात का मैदान हो, सियासत का मैदान हो, दुनिया के अंदर आने वाले इनकलाबात की बात हो, हर मैदान में ये चंद अल्फाज ऐसे हैं कि सोने के पानी के साथ लिखने के काबिल हैं। हम मुखालिफीन इस्लाम की पूरी दुनिया को चैलेंज देते हैं कि कुरान जैसे ये अल्फाज अपनी किसी दानिशवर किताब के अंदर हमें दिखा दो। वलौला दफ़ुल्लाहि अन्नास बादहुम बिबादिन लफसदतिल अर्द। تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين। ये अल्लाह की आयतें हैं, हम आप पर हक के साथ इनकी तिलावत फरमाते हैं और बेशक ज़रूर आप रसूलों में से हैं।
हाँ, ये जितनी बातें हमने बताई हैं और तालूत और जालूत का वाक़या हमने जो सुनाया है, इससे पहले जितनी आयतें कुरान शरीफ की गुजर चुकी हैं, फरमाया ये सब बातें, ये सब आयतें हम ए महबूब आप पर तिलावत करते हैं और ये सारी बातें हक की बातें हैं और बेशक हमारा आप पर ये बातें वही करना और आपसे पहले लोगों का इन बातों के बारे में बिल्कुल बेखबर होना, ये आपके अल्लाह का सच्चा रसूल होने के हम सबूत फराहम कर रहे हैं। इन्ना कलम अल मुरसलीन, बेशक आप अल्लाह के रसूलों में से हैं। दो सिपारे मुकम्मल हो गए थे अल्हम्दुलिल्लाह। कभी मौका होता है सुभान अल्लाह का और कभी मौका होता है अल्हम्दुलिल्लाह का। تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما قتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما قتلوا ولكن الله يفعل ما يريد। ये सब रसूल हमने इनके बास को बास पर फजीलत दी, इनमें किसी से अल्लाह ने कलाम फरमाया और किसी को सब पर दर्जों बुलंदी अता फरमाई और हमने मरियम के बेटे ईसा को रोशन निशानियां दी और रूहुल कुद्स जिब्रील से हमने इसकी मदद फरमाई और अगर अल्लाह चाहता तो इनके बाद वाले आपस में ना लड़ते इसके बाद के इनके पास खुली निशानियां आ गईं, लेकिन उन्होंने इख्तलाफ किया तो इनमें से कोई ईमान लाया और कोई इनमें से काफिर हो गया और अगर अल्लाह चाहता तो वह आपस में किताल ना करते मगर अल्लाह करता है जो चाहे। तिलकर रसुल, तिलका वाहिद मुअन्नस है, ये अर रसुल चूँकि जमा है तो जमात के लिए तिल का वाहिद मुअन्नस इस्तेमाल होता है। ये रसूलों की जमात, फद्दलना बाद हम अला बाद, हमने इनमें से बाज को बाज पर फजीलत दी। एक और जगह आता है ला नुफर्रिकु बैन अहद मिन रसुलिह, ये अभी आगे चल के सूरत बकरा के बिल्कुल एंड पे आएगा, हम अल्लाह के रसूलों में से किसी में कोई फ़र्क नहीं करते और इस आयत में फरमाया जा रहा है हमने इनमें से बाज को बाज पर फजीलत दी है, फ़र्क नहीं, इसलिए कि ये सब अल्लाह के रसूल और नबी होने में सिर्फ नफ्स नबुव्वत और नफ्स रिसालत में बराबर हैं। इनमें फ़र्क है, वो कैसा कि इनके अंदर बाह मरातब और दर्जात का फ़र्क ज़रूर है। नबी होने में सब बराबर हैं, दर्जात में सब मुख्तलिफ हैं। लानो फर्रको में नबी होने की बात हो रही है और फद्दलनाबाद अमलाबाद में इनके बाहमी मरातब का फ़र्क बयान किया जा रहा है। आगे अल्लाह ने बताया किसी को कोई जुज़वी फजीलत है, किसी को कोई जुज़वी फजीलत है, किसी को मुतलक फजीलत हासिल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अम्बिया में मुतलक अफजल हैं। अच्छा, मुतलक भला क्या होता है जी? मुतलक अफजल इसका यह मतलब नहीं होता कि हर लिहाज से, हर मैदान में, हर जुज्व में, नहीं, इसका मतलब होता है कि सारे मजमूनों में जब नंबर जमा किए जाएं, ऐसा होता है कि एक मजमून में एक के नंबर ज़्यादा है, दूसरे मजमून में दूसरे के नंबर ज़्यादा है। मैं एक मिसाल देने लगा हूँ आपको समझाने के लिए, अहले इल्म मिसाल को खुद बहुत समझ रहे होते हैं। हमारा ऐसा टब्बर है कि आप साथ ये लफ्ज़ ना बोले ना, मैं मिसाल दे रहा हूँ, मैं समझाने के लिए बता रहा हूँ, मैं तशबीह नहीं दे रहा हूँ, तो इनका दिमाग ऑलरेडी ख़राब है, वो कैमरा लगा के बैठे हुए हैं। आले इल्म इन बातों को इस तरह बताए वाजे के बगैर खुद बखुद आ गए, बिला तशबीह हमारे यहाँ बहुत चलता है इन लोगों से जान छुड़ाने के लिए, फतवा बाजों से, और होती भी तशबीह कोई नहीं चुके मिनकुल वजू। तो हमें अपनी इसलाह करनी चाहिए। बहरहाल मैं मिसाल दे रहा हूँ कि एक बंदा है, वो उसने रियाजी में नंबर ज़्यादा लिए, दूसरे ने मुतालिया पाकिस्तान में नंबर ज़्यादा लिए, तीसरे ने इस्लामियात में नंबर ज़्यादा लिए, लेकिन एक तालिबे इल्म ऐसा है कि उसके टोटल जब नंबर किए गए तो अक्सर मजमूने में भी वो आगे था
और मजमू नंबर भी उसके पूरी क्लास में सबसे ज़्यादा थे। ये होती है मुतलक फजीलत, या सबसे आगे निकल जाना, मुतलक इसको कहते हैं। अब अल्लाह ताला फरमा रहा है मिन हम मन कल्लम अल्लाह, नबियों में से बाज़ ऐसे हैं जिनसे अल्लाह ने बात की, वो रफा बाद हम दर्जात, और बाज़ के अल्लाह ताला ने दर्जात बुलंद किए। तो मिन हम मन, ये कुछ की बात हो रही है, मुराद एक ही है, और रफा बाद हम बाज़ के दर्जात, जहां भी बाज से मुराद आमतौर पर एक हस्ती होती है। आगे फरमाया व आतैना ईसा बिन मरियम अल बय्यिनात, हमने ईसा बिन मरियम को मौजज़ात अता फरमाए, व अय्यदनाहु बिरूहिल कुदस, और रूहिल कुदस से उनकी मदद की। तो इस तरह के चंद मिसालें दी हैं अल्लाह ताला ने, किसी को किसी मैदान में फजीलत, किसी को किसी मैदान में कुछ फजीलत। हदीस शरीफ में आता है मेराज की रात जब तमाम अम्बिया अलैहिस्सलाम मस्जिद अक्सा में तशरीफ लाए, हदीस में आता है मुख्तलिफ अम्बिया अलैहिस्सलाम ने वहाँ पर खिताबात फरमाए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खिताब फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अरसलनी रहमतल लिल आलमीन, हमद है उस जात की जिसने मुझे रहमतल लिल आलमीन बनाकर भेजा, वकाफतल लिन्नास बशीरन व नज़ीरा, और तमाम इंसानों के लिए बशीर और नज़ीर बनाकर भेजा। ये सारी आयतें हुज़ूर पढ़ रहे थे। व अनज़ल अली अलफुरक़ाना फ़ी तिबयान कुल शैइन, अल्लाह ताला ने मेरे ऊपर वो कुरान नाजल किया जिसमें हर चीज़ की वजाहत मौजूद है। व जअल उम्मती खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, और मेरी उम्मत को तमाम उम्मतों से अफजल बनाया जो लोगों के लिए निकाली गई हैं। व जअल उम्मती हुमुल अव्वलीन वल आखिरीन, और मेरी उम्मत को अव्वलीन और आखिरीन बनाया, आखिरीन दुनिया में आखिरी उम्मत होने के लिहाज से, और अव्वलीन जन्नत में सबसे पहले दाखिल होने के लिहाज से। बशरह अली सदरी, अल्लाह ने मेरे लिए मेरा सीना खोल दिया, अलम नशरह लक सदरक की तरफ इशारा है। ववदा अन्नी विजरी, मुझ पर से मेरा बोझ हटा दिया, ववदा ना अनक विजरक। व रफा अली जिक्री, और मेरे लिए मेरा जिक्र बुलंद कर दिया। व जालानी फातिहन व खातिमा, मुझे खोलने वाला भी बना के भेजा और ख़त्म करने वाला भी बना के भेजा। फातिहन, हुजूर को सबसे पहले नबूवत अता हुई, आप फातह हुए, और हुजूर अलैहिस्सलाम सबसे आखिर में मबऊस हुए, आप खातिम हुए, और फातिहन का एक माना जन्नत का दरवाज़ा खोलने वाला भी हो सकता है। जब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना खिताब इन मजबूत दलाइल के साथ और वाज आयात पढ़ पढ़ कर और बाज आयात की तरफ वाज इशारे फरमा फरमा कर मुकम्मल किया, तो आखिर में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खड़े हो गए। आपने फरमाया ए तमाम अम्बिया अलैकुमुस्सलाम बिहाज़ा फ़ज़लकुम मुहम्मद, ये वो दलाइल है जिनकी वजह से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम सबसे अफजल करार पा चुके हैं, फजीलत ले जा चुके हैं। ये हदीस दलाइलुन्नबुव्वा में इमाम बहकी ने नकल की है, जिल्द दोम सफ़ा 397 है, दलाइलुन्नबुव्वा जिल्द दोम सफ़ा 397, वैसे शफा शरीफ में भी है जिल्द अव्वल सफ़ा 109। और हदीस सुनिए, नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मा मिनल अंबिया नबियुन इल्ला उतिया मा मिस्लहू आमना अलैहिल बशर, जितने भी अंबिया अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ़ लाए हैं उनको मौजज़े अता हुए हैं, और जितना किसी के पास भारी मौजज़ा होता था उतने ही ज़्यादा लोग उन पर ईमान लाते थे। व इन्नमा काना लज़ी उती तो वहयन औहाहुल्लाहु इलैया, और मुझे जो अल्लाह ने मौजज़ा अता किया है वो कुरान है जो अल्लाह ने मुझ पर नाजिल किया है। फ़अर्जू अन अकून अक्सर हम ताब यान यौमल क़ियामत, और कुरान इतना बड़ा मौजज़ा है कि मैं उम्मीद रखता हूँ कि क़ियामत के दिन मेरे पैरोकार तमाम अम्बिया की नस्बत तादाद में ज़्यादा होंगे। यह हदीस बुखारी शरीफ में है, हदीस नंबर 4981 और मुस्लिम शरीफ में है हदीस नंबर 239। अन अबी हुरैरा था रदियल्लाहु अन्हु अन्ना रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल, एक और हदीस में है फुद्दिलतु अलल अंबिया बिसित्तिन, मैं दूसरे नबियों पर छः चीज़ों में फजीलत दिया गया हूँ। उतीतु जवामे अल कलिम, मुझे जामे कलाम दिया गया है, जामे कलाम का मतलब है थोड़े लफ्ज़ों में ज़्यादा बात, अल्लाह अल्लाह हुजूर की बातें
ऐन रब्बे गफूर की बातें, चंद लफ्ज़ों में बंद समंदर हैं मेरे आका हुजूर की बातें। तो जामे कलाम फरमाया मुझे अता किया गया है, वनुसिर तो बिर रोब, और मुझे रोब के साथ मदद दी गई है। दूसरी हदीसों में इसकी वजाहत मौजूद है, नुसिर तो बिर रोब मसीरत शहरिन, मुझे एक महीने की मसाफत का रोब दिया गया है, यानी तकरीबन 550 मील बंदा दूर होगा तो उस पर मेरा रोब तारी हो जाएगा। जब मेरे पास आने लगेगा, चलने लगेगा, तो मेरा रोब उस पर दूर से तारी हो जाएगा। व उहिल्लत लियल गनाइम, अल्लाह ने मेरे लिए गनीमतें हलाल की हैं, पहले नहीं होती थीं। व जुअलत लियल अर्द तहूरा, व मस्जिदा, और सारी की सारी ज़मीन मेरे लिए तयम्मुम के लिए पाक और नमाज के लिए भी पाक करार दे दी गई है। व उर्सिल तो इलल खल्क काफ़ा, और मैं तमाम मखलूक की तरफ भेजा गया हूँ। व खोतिमा बिय नबीयून, और मेरे ज़रिए से अम्बिया अलैहिस्सलाम का सिलसिला ख़त्म कर दिया गया है। यह हदीस मुस्लिम शीश में है, हदीस नंबर 523। इन हदीसों में कदम कदम पर आपको ख़त्म नबुव्वत का मसला भी साफ और वाज़ह होता हुआ नज़र आएगा। अन जाबिर बिन अब्दुल्ला, अरे जाबिर बिन अब्दुल्ला फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे 5 चीज़ें ऐसी दी गई हैं, ओती तो खमसन लम योता हन अहदुन कबली, मुझसे पहले वो 5 चीज़ें किसी को नहीं मिली। नुसर तो बिर रोब मसीरत शहरिन, मुझे 1 महीने की मसाफत पर लोगों के दिलों में रोब मेरा डाल दिया गया है। मुझे जुअलत लियल अर्द मस्जिदन व तहूरा, मेरे लिए ज़मीन को नमाज पढ़ने की जगह और तयम्मुम के लिए पाक साफ करार दिया गया है। फ़ैयुमा रजुलिन मिन उम्मती अदरकत व सलातो फलयुसल्ले, मेरी उम्मती को जहाँ भी नमाज का टाइम मिल जाए सफ़र में, वो वहीं नमाज पढ़ सकता है। व उहिल्लत लियल गनाइम, मेरे लिए गनीमतें हलाल की गई हैं। वलम तहिल्ल लिअहदिन क़ब्ली, मेरे से पहले गनीमत लेना जायज़ नहीं था। व उतीतु शफ़ाअता, मुझे शफ़ात का हक़ दिया गया है। मकान नबी युबअसु इला क़ौमिही ख़ासतन, मेरे से पहले नबी ख़ास अपनी कौम की तरफ भेजे जाते थे। वबुइस्तु इलन नासि आमतन, मैं आम लोगों की तरफ, हर एक की तरफ खुले तौर पर भेजा गया हूँ। यह हदीस बुखारी शरीफ में है, हदीस नंबर 335, और मुस्लिम शीश में है, हदीस नंबर 521। जनग्रामी, ये मैंने बहुत से खसाइस आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अर्ज़ कर दिए हैं। खसाइस के ऊपर उलमा ने ख़ास किताबें भी लिखी हैं, उनमें ज़्यादा मारूफ और ज़्यादा वसी किताब अल खसाइस अल कुबरा है, जो हज़रत अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाह अलैह ने लिखी है। हमारे इस पाकिस्तान में एक बड़े मारूफ बुज़ुर्ग हैं, नहायत इल्मी ज़ौक़ वाली मोहब्बत वाली शख्सियत हैं, जनाब मोहतरम कर्नल अल्ताफ महमूद साहब। सैदा शरीफ में इस वक्त मसनद आरा हैं, उन्होंने इस किताब का उर्दू तर्जमा भी किया है, अभी छपा नहीं, बहुत जल्दी छपने वाला है, तर्जमा हो चुका है। सुबहान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून, वसलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।